વચ્ચે હું ભાષણ સુણી રહ્યો હતો, ભાષણ સુણીને લાગ્યો કે માણ સાહેબ તો ફસી ગયો. અસ્સી સાલ કી ઉંમરમાં બુઢાપો બિગડી ગયો, કઈ મન પર વિરાજે સગડા નેતાના કઈ હસો નહીં જાય. માણ સાહેબ ધીરજ કઈ જુગાડ કર્યો ના, કેલાસજી વર્ગી કા સાથે ફોટો ખીચાણા વાળા કે મામા કે સાથે ફોટો ખીચાણા વાળા કે બમ્બઈ ઓર દિલ્હી કજા કાં કાં ચલી ગયો કે ફસાડા મને લાગ્યો હોય દેખી લો. બાત ઇતની હૈ, કલ રાહુલ ગાંધી કી સભા સબને દેખી હોગી, થોડી થોડી સોશિયલ મીડિયા પર પૂરી દેખી, ઘણા લોક થા ભાઈ, ઘણા લોક થા, મોવઈ નહીં રહ્યા થા. ઓર દૂર દૂર તક ઉપર સે જબ હેલિકોપ્ટર મેં યું કમલનાથજી ખડખડાઈ રહ્યા થા ઓકે ઉપર, તો નીચે ઇન હેલિકોપ્ટર જ્યાં ઉતરનું તો વહાં ભી કચ્છ ભર્યો થો, તો નીચે ઉતરીને રાહુલજી ને કહો સીધો કે જીતુ કરંટ બહોત હૈ, લગતા હવા કા રુખ બદલને વાલા હૈ. મંચ પર વિરાજિત પ્રિયવતજી, આદરણીય અધ્યક્ષજી, આદરણીય પૂર્વ સાંસદજી, તીનો ને જિનકે નામ લીએ વો સબ, ઓર જો છૂટ ગયે વો ભી સબ, ઓર આપ ભી સબ, સબકો ચરણો મેં સર રખકર મેં પ્રણામ કરું. બાત ઇતની હૈ કે એક તરફ હૈ જન આશીર્વાદ ઓર એક તરફ હૈ જન આક્રોશ, એક તરફ જબરન આશીર્વાદ લેણે કી બાત હૈ ઓર એક તરફ જનતા કા દર્દ કો આક્રોશ હૈ. બાત દેખો, શિવરાજજી 20 સાલ સે ઉનકી સરકાર હૈ, માળવી સમજ મેં આઈ રહી નહીં આઈ રહી, થોડો ગળો ખરાબ હૈ સાથ દો જો. 20 સાલ સે ઉનકી સરકાર હૈ, 18 સાલ સે મુખ્યમંત્રી હૈ નરેન્દ્ર મોદી, અમિત શાહ, જેપી નડ્ડા, ભારતીય જનતા પાર્ટી, સગડા સે અલગ અલગ પૂછો મીડિયા ને કે આપકે ચુનાવ કા ચહેરા કોણ હોગા, લેકિન નરેન્દ્ર મોદી હોયગા, શિવરાજ નહીં હોયગા. તો અમિત શાહ ને યે કહા, જેપી નડ્ડા ને યે કહા, નરેન્દ્ર મોદીજી ભી શિવરાજજી પે આશીર્વાદ નહીં હૈ, તો ફિર જબ બીજેપી ઉનકો આશીર્વાદ નહીં દે તો જનતા કે દેણું છીએ કઈ, અરે દેણું છીએ કઈ, ફિર ભી ગળો ફાડી રહ્યો રોજ રોજ, લાડલી બહેના લાડલી બહેના લાડલી બહેના. અભી કલ પરસુ પ્રિયવતજી ભાષણ દી રહ્યા થા, બહેના ડરના મત, મન ક્યો કહે કલેજો ની ફાટી જાય ગો યાર, 1000 રૂપિયે કી જગહ મેને 1250 કર દીએ, ઓર દૂસરા દિન 3000 કો બિલ જાજી કે ભેજ દે. અબ તમને કભી સુણ્યો યા ખિલચીપુરિયા જીરાપુર માં મીઠાઈ ગઈ 250 રૂપિયા કિલો કા મિળા ગઈ? અરે મિળા ગઈ, થોડી નકલી મિલતી હોગી જ્યાદા શક્કર કી, આ થોડી ઢંગ કી તો નહીં મિલતી હોગી, પર યો નકલી શક્કર કી 250 રૂપિયા કિલો કી મીઠાઈ શિવરાજ જી બેન ના કહે ગઈ કે બહેના ડરના મત, રાખી સુખી નહીં હોને દૂંગા, ઓર 250 રૂપિયા ખાતે મેં ડાલુંગા. એને ખાલી શક્કર કી મીઠાઈ દેવાડો, અચ્છી નહીં દેવાડો, સહી હૈ ગલત હૈ? અબ આપ દેખો, શિવરાજ જી કલ રહું આયા થા, રહું હમારી વિધાનસભા, વહાં 2-4 હજાર આદમી મન ક્યું ઇકઠ્ઠા હોયગા, તો મેં ભી જાઉંગા, સરકારી કાર્યક્રમ હૈ, મેં વિધાયક હું, ક્ષેત્ર કા અધિકાર હૈ. 700 કરોડ કી યોજનાઓ કા ભૂમિ પૂજન લોકાર્પણ, મને વો કાગજ દેખ્યો તો 19 યોજના કો લોકાર્પણ ગડકરીજી કરી ગયા, 19 યોજના કો અનુરાગ ઠાકુર કરી ગયો, 19 યોજના કો
ज्योतिराज सिंधिया करी गया, उन्हीं योजना का शिवराज जी भी 3-4 बार करी गया, पाछा आई गया। तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, फिर अपन सवाल जवाब करेंगे। तो मैं वहां गया तो 700 लोग थे, मन के जीतू पटवारी अब तो इज्जत खराब मत कर रही ना मंच भजन छोड़ेगा, नहीं गयो धड़ा से पाछो यू गाड़ी निकाली ले गई। बात यह है कि लोग ना इनसे जुड़ जाना, आशीर्वाद यात्रा निकली, गच भरेगी होगो सर, अरे अपनी बीजेपी को गच भरेगी होगो, लोग उमड़ी गया होगा, अरे नेटू खाली खाली थोनी, कई मैसेज है, मैसेज जो है हवा का रुख। बस बात यह है कि जन आशीर्वाद चाहिए पर 1 करोड़ लोग बेरोजगार है, जन आशीर्वाद चाहिए पर किसान सबसे ज्यादा कर्जदार है, जन आशीर्वाद चाहिए सबसे ज्यादा किसान आत्महत्या हमारे यहाँ करते हैं, जन आशीर्वाद चाहिए 2 लाख अपने प्रिवत जी वोट कितने हैं टोटल 2,28,000 वोट है, 2,20,000 बहन नाम बहना लाडली बहन पिछला 3 साल में मध्य प्रदेश से गायब ही की जितना यहाँ खिलचीपुर में वोट है, जन आशीर्वाद चाहिए। मंडी बंद है, पटवारी हड़ताल पे है, कर्मचारी दुखी है, आक्रोशित है, यहाँ तक कि पटवारी ना कहा अपना नगर का पटवारी ये बढ़िया देखी लो नेटू सुखी गया, मतलब तमने सगड़ा पटवारी, अब इनका आशीर्वाद मिल ही नहीं सकता है, तड़पी रहे हैं, जो मन में आऊ बोल लू, जो मन में आऊ कर लू। 1,56,000 करोड़ रुपए का जनरेशन होता है बजट का, हम लगभग 2,80,000 रुपए का अनुमानित बजट बनाते हैं, अब शिवराज जी भिड़े तो इस 6 महीने में 50,000 करोड़ की नई घोषणा, पैसा है नहीं, ढोल बाजी रो है, धमाधम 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 दूर तक सुनाई रो है, पर शिवराज का ढोल बोला है जैसे ढोल, आप देखो शिवराज जी घोषणा तो करते हैं पर करते पैसा कहां से आएगा, 4 लाख करोड़ को कर्ज है, 3,000 करोड़ रुपए हर महीने लाएगा, उनको कराएगा नहीं, बड़ो मंच सजाएगा, बड़ो पंडाल सजाएगा, कार्डलेस माइक लाएगा, टीवी बुलाएगा, विज्ञापन दाएगा, 10 करोड़ रुपए 1 आयकर में खर्च कराएगा कर्जा का, और फिर भाषण दिन का झूठ बोलांगा झूठ बोलांगा झूठ बोलांगा, एक ही धंधो झूठ बोलना का अलावा शिवराज जी का कोई दूसरो काम ही नहीं, इतना अलोकतांत्रिक मुख्यमंत्री मैंने मेरी लाइफ में नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा, एक विधायक 50 करोड़ सुनो तो हमने 50 करोड़ में भी क्या विधायक, अरे सुनो नहीं सुनो यार, थोड़ा बोलता रहो गड़ो काम नहीं दे रहे, तो 50 करोड़ रुपया में कितनी 500 की गड्डी आओ भैया, जरा सोचो 1,00,000 रुपया में 2 आवा तो 1 करोड़ में कितनी, 1 करोड़ में कितनी तो 10 करोड़ में कितनी, 10 करोड़ में कितनी तो 20 में कितनी, 20 में कितनी तो 30 में कितनी, 30 में कितनी तो 40 में कितनी, और फिर 50 में कितनी, मार साहब का भी हिसाब नहीं आऊंगा, 10,000 गड्डी। जीरापुर के परिवार के साथियों जो मेरी आवाज जहां जहां जाती है, ये सोशल मीडिया से यहाँ उपस्थित कैसे भी इस आभास को कि जो वोट आप देते हैं उसकी कीमत मर जाएगी, अगर ऐसा मध्य प्रदेश बनाना है तो भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी है शिवराज सिंह चौहान, अगर मतदाता के वोट की कीमत नहीं रहेगी तो लोकतंत्र कैसे रहेगा, संविधान कैसे रहेगा, ये व्यवस्था जिसमें न्याय की है ये कैसे रहेगी, हम जब इस भावना को जिएंगे नहीं, संसार में जितनी राज व्यवस्था है जितनी लोकतांत्रिक व्यवस्था है प्राचीन भारत से राम के जमाने से जहाँ न्याय नहीं हुआ न्याय का सम्मान नहीं हुआ वहाँ व्यवस्था बची नहीं है, नरेंद्र मोदी अमित शाह भारतीय जनता पार्टी और शिवराज सिंह चौहान न्याय की व्यवस्था को समाप्त करना चाहते हैं, राहुल गांधी क्या कह रहे हैं, राहुल गांधी क्या रास्ता बता रहे हैं देश को, राहुल गांधी बता रहे हैं कि इस देश में प्रेम प्यार मोहब्बत और सब मिलकर रहने का एक स्वभाव है और उसी से हमें आगे बढ़ना है, ये देश राम का है, ये देश ट्रस्ट का है, ये देश गुरु नानक देव का है, ये पैगंबर का देश है, ये देश संविधान का, बाबा साहब अम्बेडकर और महात्मा गांधी
आजादी का है, इसमें लिए सबके लिए जगह है, इसमें लिए गरीब अमीर राजा है पर लोकतंत्र से विधायक है, ये राजा है पर उस गरीब भी हाथ पकड़ के इनसे बात करेगा, तो ये लोकतंत्र की ताकत है कि हम सब मिलकर रहेंगे। क्या बोला प्रियव्रत जी ने कि 25 साल लोकतांत्रिक सेवा में, जन सेवा में, सार्वजनिक जीवन में कोई एक व्यक्ति ऐसा जिसने ये कहा कि भैया ऐसा करना है, न मैंने जात देखी, न पात देखी, न अमीर देखा, न गरीब देखा, न पार्टी देखी, ऐसा ऐसा जन सेवक, ये लोकतंत्र तो है, ये व्यवस्था नहीं रहेगी, तो मैं मानता हूँ कि हमारे लिए एक चुनौती हो जाएगी। भारतीय जनता पार्टी इसको समाप्त करना चाहती है, ये केवल कांग्रेस के लिए, आम जन के लिए, बीजेपी के लोगों के लिए भी आज आवश्यकता है कि बीजेपी को हराओ। देश बचाना है तो लोकतंत्र बचाना है, और लोकतंत्र बचाना है तो बीजेपी को हराना है, ये स्वभाव हम सबका होना चाहिए। मुझे नहीं पता आप प्रियव्रत जी से कितना प्यार करते हो, पर एक बात, एक एहसास, मंत्रिमंडल की हम दोनों भाई मंत्री थे, जयवर्धन सिंह मंत्री थे, हम सारे मिलके एक मंत्रिमंडल की ऐसी बैठक नहीं थी जिसमें खिलचीपुर, जीरापुर और यहाँ की विधानसभा का जिक्र नहीं हुआ। क्या क्या आत्मीयता होती अपने क्षेत्र से, क्या लगाव होता, कितना प्रेम अटूट विकास की एक ललक क्या होती है। प्रियव्रत जी से अच्छा मैं भी नहीं हूं, क्या भावना है। मैं मानता हूं कि एक योजना कांग्रेस की सबसे लोकप्रिय हुई, 150 रुपया 150 यूनिट, वो योजना, उस योजना ने अगर कोई एक व्यक्ति था उसके पीछे, उस विजन के पीछे, हमारे मुख्यमंत्री तो कमलनाथ जी थे ही पर प्रियव्रत सिंह जी थे। मैं इनके लिए जोरदार तालियों से आप स्वागत कर। मैं मानता हूँ एक ऐसा जनसेवक जिसकी जगह यहाँ तो है ही, विधानसभा में तो जाएंगे ही, मंत्री तो बनेंगे ही, पर देश के कई बड़े बड़े पदों पर प्रियव्रत जी एक दिन रहेंगे, मैं आपको सबको वचन देता हूँ। एक एक योग्य आदमी, जिज्ञासु आदमी, सेवा के लिए अपने आप को झोंकने वाला आदमी, मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, ये तो राजा है, भगवान की कृपा है, सब तरह का भगवान का वैभव है, अगर एक विधायक में और एक अच्छे आर्थिक संपन्न व्यक्ति में अगर जिन दोनों का सम्मान करना पड़े तो दूसरे भी सेठ साहूकार है, एक जैसा ही होता है, क्या जरूरत है कि रोज आपके हाथ जोड़े, क्या जरूरत है कि लोग रोज लोगों की सेवा करें। ये अंतर आत्मा से एक सेवा का भाव ही तो होता है कि सब कुछ होने के बाद भी गरीब के, आम आदमी के, हर जात के, 36 कौम के साथ रहकर उसके साथ मिलकर क्षेत्र का विकास करें, ये क्या है, ये भावना क्या है, एक अच्छे इंसान की, एक जनसेवक की, एक परिवार के साथी की, एक अपने आप को समर्पित करने वाले व्यक्तित्व का एक एक भावना है। मैं अनुरोध करना चाहता हूँ मंच पर विराजित तमाम नेताओं से, वो चाहे हमारे प्रकाश चंद जी, जिलाध्यक्ष जी का नाम लिया, रामप्रसाद जी डांगी हो, हेमराज भैया हो, पुरुषोत्तम भैया हो, चंदर भैया हो, यशवंत सिंह गुजर साहब हो, बंसीलाल पाटीदार जी हो, योगेंद्र सिंह जी हो, बंटी बना हमारे शाजापुर के अध्यक्ष, कालू सिंह जी तोमर हो, राधेश्याम जी सोमत्या हो, फूल सिंह जी गुजर हो, जगदीश जी डांगी हो, प्रेम सिंह पवार साहब हो, हरिनारायण पाटीदार हो, सत्यनारायण सारस्वत हो, रामप्रसाद डांगी जी हो, शहीद भाई हो, राजेश पटवारी जिनका मैंने पहले भी नाम लिया, सारे परिवार के लोग और होंगे मंच पे, जिला पंचायत के सदस्य, जनपद के सदस्य, सरपंच, आप सब पार्टी के, यूथ कांग्रेस, एनएसयू है, महिला कांग्रेस, तो केवल एक बहन दिख रही है मेरे को, जरा बहन के लिए ताली बजाओ, सब खड़ी मेरी बच्ची, तो महिलाओं का भी 33% आरक्षण आने वाला है, तो अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को, अपनी अपनी बहुओं को, अपनी बच्चियों को, उनको भी सार्वजनिक जीवन के लिए तैयारियां ही है नहीं, बहन ना हमारी, जरा ताली बजाओ और पास साथ ही। तो मैं अनुरोध इतना ही करना चाहता हूँ, इस बार, अब की बार न जात पे न पात पे मोहर लगेगी, फिर से न जात पे न पात पे मोहर लगेगी, आप इस भावना को, इस बार जैसा मैंने अभी कहा था, 1 लाख में 2 गड्डी तो 10 करोड़ में कितनी, इन्हीं इन्हीं बार प्रियव्रत जी पिछली बार कितना जीता था, अरे पिछला कितना जीता था, 30,000, पिछली बार 30,000 जीता, अरे 29,733 से जीता था, तो बात इतनी है, इन्हीं बार 60 से जीतेगा कि नहीं जीतेगा, यही सा आवाज का मैं, इन्हीं बार 60 से जीतेगा कि नहीं, जबत तो क्यों मार साहब फंसी है,
भारत माता की 3000 रुपया कुंटल को गेहूं को भाव चावे कि नहीं चावे? यो विधानसभा में जब हमने 3000 रुपया कुंटल को भाव की बात करी थी, वो वीडियो देखियो तुमने किने किने देखियो, हाथ उच्चो करो। उसमें प्रियवत जी दिखा था, कहीं करी रहा था, वे पचास से चिल्ले ही रहा था, मैं बीजेपी का किरिया था, नहीं होएगो 3000, नहीं होएगो। प्रियवत जी कहेगा किरिया था कि या तो तम कर दो नहीं तो हम करांगा, हम करांगा, हम करांगा। प्रियवत जी तो जब भी प्रियवत जी यहाँ तो जैसा बोले भी तुमने सुनिया जे, पर विधानसभा में कई कई नंबर वन नेता है। मतलब मैं आगे बैठता हूँ, कभी कभी सोचता हूँ कि यार मेरे से अच्छा क्यों बोल रहा है। बात इतनी, हम दो दोस्त है, परिवार का साथी है, यूथ कांग्रेस की दो, इन्होंने एक साथ यात्रा चालू की है। भगवान करे मध्य प्रदेश का सर्वोच्च पद पे एक दिन प्रियवत सिंह जी बैठे इन्हीं भावना के साथ है। मैं आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूँ, साधुवाद देता हूँ। ये खिलचीपुर पूरा देश, जैसे राय साहब दिग्विजय सिंह जी का शासन, उनकी भावना, उनका सम्मान पूरे देश में होता है। उनका जो व्यक्तित्व है वो सबको, एक एक व्यक्ति को, चाहे विपक्ष का क्यों नहीं हो, उसको भी पसंद आता है। वैसे ही प्रियवत जी का भी पूरे देश में नाम है। सारे पदों पे जैसा मैंने कहा, प्रियवत जी खिलचीपुर का नाम लेके जाएंगे इसी भावना के साथ। सबको साधुवाद, धन्यवाद। भारत माता की जय।